So next, I will discuss the degree of a differential equation. After order of a differential equation, next point is degree of a differential equation. एक differential equation से degree कैसे find out करना पड़ेगा? Degree क्या है? The highest power, that power should be positive integral index, positive integer होना चाहिए. The highest power of the highest order derivative involved in a differential equation. और इसके बाद जो ब्रैकेट में मैं लिखा, that is the most important part to find the degree of a differential equation. क्या लिखा? When it is a polynomial equation in derivative. मतलब अगर differential equation जो है polynomial in its derivative अगर नहीं होगा तो then we cannot find degree. Degree is always undefined in that case. Okay? Of course, we can find order. If it is a differential equation, we can find order. But if the differential equation is not a polynomial equation in its derivative, मैं बता दूंगा what is the meaning of this line, polynomial equation in its derivative, मैं explain करूंगा. पहले सुन लो. When it is a polynomial equation in its derivative, that equation is called degree of a differential equation. So what do you mean by degree? The highest power of the highest order derivative. मतलब एक differential equation का जो highest order होगा, पहले मैं बता दिया था order का definition, जो highest order होगा वो highest order का जो power है that should be positive integer, वो ही power degree होगा. But that differential equation must be polynomial equation in its derivative. अगर पॉलिनोमियल इक्वेशन इन इट्स डेरिवेटिव नहीं होगा तो वी कैन नॉट डिटरमाइन डिग्री. ओके, देयर आर टू इंपॉर्टेंट नोट्स, देख लो. फर्स्ट वन, द ऑर्डर एंड डिग्री ऑफ ए डिफरेंशियल इक्वेशन आर ऑलवेज पॉजिटिव इंटीजर. डीई मींस डिफरेंशियल इक्वेशन, जो चैप्टर का नाम है. ओके, ऑर्डर और डिग्री हमेशा पॉजिटिव इंटीजर ही होता है. सेकेंड पॉइंट व्हिच इज द मोस्ट इंपॉर्टेंट पार्ट, if the given differential equation is not polynomial in its derivatives, then its degree is not defined. जो मैं पहले definition में बता दिया था. okay, differential equation देखा, direct order degree find out कर लिया, ऐसा नहीं है. if you want to find the degree, be careful. first of all, you have to check whether the equation is polynomial in its derivative or not. if it is a polynomial in its derivative, then only degree we can find out. If it is not a polynomial in its derivative, then degree is undefined. Okay? For example, check करो अभी क्या है इसका meaning, क्या है polynomial in its derivative, इसका meaning क्या है? dy by dx plus sine of dy by dx equal to zero. देख लो, sine it is a trigonometric function. इसका angle क्या है? Angle भी derivative form में है. We can write sine x, sine y like this. बट अगर साइन का एंगल अगर ऐसा डी वाई बाई डी एक्स फॉर्म में होगा तो देन इट इज नॉट ए पॉलिनोमियल इन इट्स डेरिवेटिव. सो दैट्स वाई इट इज नॉट ए पॉलिनोमियल, इट इज नॉट ए डिफरेंशियल इक्वेशन, देयरफॉर डिग्री इज अनडिफाइंड. ओके, डिग्री अनडिफाइंड होगा. कब होगा? इफ इट इज ए पॉलिनोमियल, इफ इट इज नॉट ए पॉलिनोमियल इन इट्स डेरिवेटिव. टेक दिस एग्जाम्पल dy by dx. अच्छा ठीक है, चलो मैं एग्जाम्पल से शुरू करता हूं तो फिर और क्लियर हो जाएगा. फाइंड द ऑर्डर एंड डिग्री ऑफ दिस थ्री क्वेश्चंस. देयर आर थ्री क्वेश्चंस, वन बाय वन आई विल डिस्कस. फर्स्ट क्वेश्चन इज dy by dx माइनस टेन एक्स इज इक्वल टू जीरो. तो dy by dx माइनस टेन एक्स इक्वल टू जीरो, फर्स्ट ऑफ ऑल यू चेक वेदर इट इज अ डिफरेंशियल इक्वेशन और नॉट. यस ऑफ कोर्स इट इज अ डिफरेंशियल इक्वेशन. सो सिंस इट इज अ डिफरेंशियल इक्वेशन, वी कैन फाइंड द ऑर्डर. Okay, what is the order? What is the order of this differential equation? Order का meaning क्या है? Maximum जितना बार differentiation किया गया है एक equation को, वही होता है order. तो ये equation में तो एक ही बार differentiation किया गया है. dy by dx means what? First order derivative. First order derivative का मतलब एक ही बार differentiation किया गया है. So order is one. Okay. Next, how to find the degree? एक ही क्वेश्चन से ऑर्डर और डिग्री में फाइंड आउट करके दिखा रहा हूं. इन ऑर्डर टू फाइंड द डिग्री, इफ द गिवन डिफरेंशियल इक्वेशन इज नॉट पॉलिनोमियल इन इट्स डेरिवेटिव,
देन डिग्री इज अनडिफाइंड, ये बात माइंड में रख के फिर डिग्री फाइंड आउट करना है. सो वेदर इट इज डिफरेंस पॉलिनोमियल इक्वेशन और नॉट, वेदर दिस इक्वेशन, ऑफकोर्स इट इज अ डिफरेंशियल इक्वेशन, इट इज ए पॉलिनोमियल इन इट्स डेरिवेटिव और नॉट, यस इट इज ए पॉलिनोमियल इन इट्स डेरिवेटिव, बिकॉज ये जो टेन का जो एंगल है दिस इज ए स्टैंडर्ड एंगल, लाइक एक्स, टेन थीटा, टेन वाई, दिस आर स्टैंडर्ड एंगल. तो स्टैंडर्ड एंगल है, सो मीन्स वी कैन से दैट दिस इज ए पॉलिनोमियल इन इट्स डेरिवेटिव, सो देयरफॉर वी कैन फाइंड द डिग्री. तो अभी डिग्री का डेफिनेशन क्या है, द हाइएस्ट पावर ऑफ द हाइएस्ट ऑर्डर डेरिवेटिव. तो ये इक्वेशन को मैक्सिमम कितना बार डिफरेंशिएशन किया गया है, एक ही बार, वो टर्म का जो पावर है वही होगा डिग्री. तो ये टर्म का पावर क्या है, वन ना, सो हियर ऑर्डर एज वेल एज डिग्री बोथ आर वन. ओके, सो डिग्री फाइंड आउट करने का तरीका समझ में आया. ये क्वेश्चन को चलो मैं थोड़ा सा मॉडिफाई करके दे देता हूं, डी स्क्वायर वाई बाई डी एक्स स्क्वायर माइनस, और से डी वाई बाई डी एक्स ही रख देता हूं, डी वाई बाई डी एक्स माइनस टेन ऑफ डी वाई बाई डी एक्स इज इक्वल टू जीरो. वॉट इज द डिग्री ऑफ दिस डिफरेंशियल इक्वेशन, दिस डिफरेंशियल इक्वेशन इज नॉट पॉलिनोमियल इन इट्स डेरिवेटिव बिकॉज द एंगल ऑफ दिस ट्रिगोनोमेट्रिक टर्म इज डी वाई बाई डी एक्स विच इज नॉट स्टैंडर्ड एंगल्स. ओके, सो दैट्स वाई इन दिस केस डिग्री इज अनडिफाइंड. ओके, दिस इज द डिफरेंस बिटवीन दिस टू एग्जाम्पल्स. यहां पर 10x था मतलब स्टैंडर्ड एंगल दिया था तो डिग्री फाइंड आउट कर सकते हैं, यहां पे स्टैंडर्ड एंगल नहीं है इसीलिए डिग्री अनडिफाइंड हुआ बिकॉज दिस इज नॉट ए पॉलिनोमियल इन इट्स डेरिवेटिव. ओके, सो इन दिस केस वी कैन नॉट फाइंड द डिग्री. लेट अस टेक द नेक्स्ट क्वेश्चन. द नेक्स्ट क्वेश्चन इज वाई ट्रिपल डैश, व्हाट इज द मीनिंग ऑफ ट्रिपल डैश, मतलब थ्री टाइम्स डिफरेंशिएशन किया गया है, प्लस वाई स्क्वायर प्लस ई टू द पावर वाई डैश. क्वेश्चन को थोड़ा सा ठीक से देखना है, ई टू द पावर दिस इज द एक्सपोनेंशियल पार्ट, e to the power y, e to the power x, these are standard exponential term, right? लेकिन अगर e का power भी फिर से differentiation form में रहेगा तो what is the meaning of y dash? Y dash means dy by dx ना, तो अगर e का power फिर से differentiation form में रहेगा तो then also degree is undefined. That means this is not a polynomial in its derivative. तो चलो पहले order find out कर लेता हूँ. एक डिफरेंशियल इक्वेशन से हमेशा ऑर्डर फाइंड आउट कर सकते हो, लेकिन डिग्री फाइंड आउट करने के लिए द डिफरेंशियल इक्वेशन मस्ट बी पॉलिनोमियल इन इट्स डेरिवेटिव, ये बात याद रखना है. वी कैन फाइंड ऑर्डर फ्रॉम ऑल डिफरेंशियल इक्वेशन. ओके, सो व्हाट शुड बी द ऑर्डर ऑफ दिस डिफरेंशियल इक्वेशन, ऑर्डर मींस एक डिफरेंशियल इक्वेशन को मैक्सिमम कितना बार डिफरेंशिएट किया गया है, थ्री टाइम्स. वाई ट्रिपल डैश मींस थ्री टाइम्स, सो ऑर्डर इज थ्री. ओके, What about degree? Degree का मतलब है क्या, जिसको maximum time differentiate किया गया है उसका power ही तो degree होता है, लेकिन degree find out करने के लिए मैं क्या बोला था, it should be polynomial in its derivative, but this equation is not a polynomial in its derivative because e का जो power है, e का power differentiation form में है, that means e to the power dy by dx है. So that's why अगर exponential का power standard form में नहीं होगा तो, standard form means like e power y, e power x, अगर ऐसा form में नहीं होगा तो, अगर ऐसा dy by dx form में होगा तो, then we can say that this is not a polynomial in its derivative. So degree is undefined in this case. ठीक है, degree is undefined. Take the last example, important example. Y is equal to x into dy by dx plus under root 1 plus dy by dx whole square. So, ये तो differential equation है, because this equation involves dy by dx. That means derivative of dependent variable with respect to independent variable है. It is a differential equation. But can you find the order as well as degree from this differential equation directly? No. Why? Because, see the first point. The order and degree of the differential equation are always positive integer. यहाँ पे तो root over इसका मतलब क्या है? Power तो half है. So half is not an integer, right? The order and degree of a differential equation are always positive integer. So that means from this differential equation, we cannot determine order and degree directly.
मेरा बात कंप्लीटली सुनना है. वी कैनॉट डिटरमाइन ऑर्डर एंड डिग्री डायरेक्टली. फर्स्ट ऑफ ऑल यू हैव टू मॉडिफाई दिस इक्वेशन बिकॉज स्टैंडर्ड इंटीजर आना चाहिए. पावर पावर हमेशा स्टैंडर्ड पॉजिटिव इंटीजर होना चाहिए. ठीक है. सो इसको कैसे स्टैंडर्ड फॉर्म में लाओगे. y माइनस एक्स डी वाई बाई डी एक्स दिस इज इक्वल टू अंडर रूट वन प्लस डी वाई बाई डी एक्स होल स्क्वायर. कैन आई राइट लाइक दिस. क्यों लिखा मैं ये रूट ओवर को हटाना है क्योंकि रूट ओवर के लिए ही दिक्कत हो रहा है डिग्री और ऑर्डर फाइंड आउट करना है. तो इसीलिए अभी स्क्वायरिंग करना है बोथ साइड. सो स्क्वायरिंग ऑन बोथ साइड डायरेक्ट कर देता हूं मैं यहाँ पे स्क्वायरिंग ऑन बोथ साइड. सो ए माइनस बी होल स्क्वायर फॉर्म में आ जाएगा. अप्लाई करो फॉर्मूला. ए स्क्वायर माइनस टू ए बी प्लस बी स्क्वायर विच इज इक्वल टू वन प्लस डी वाई बाई डी एक्स होल स्क्वायर. रूट ओवर हट गया. ठीक है. नाउ अरेंज दिस इक्वेशन. कैसे अरेंज करना है. पावर के हिसाब से डी वाई बाई डी एक्स है डी वाई बाई डी एक्स है डी वाई. सो डी वाई बाई डी एक्स जितना टर्म है सबको वैसे अरेंज करना पड़ेगा. अभी कैसे अरेंज करोगे देख लो. डी वाई बाई डी एक्स होल स्क्वायर वाई स्क्वायर माइनस वन इसको एक साथ रखना है माइनस डी वाई बाई डी एक्स होल स्क्वायर. क्या किया मैं ये डी वाई बाई डी एक्स को लेके आया. ओके. देन माइनस टू एक्स डी वाई बाई डी एक्स इन टू वाई प्लस एक्स स्क्वायर इन टू एक्स इन टू डी वाई बाई डी एक्स होल स्क्वायर कैन बी रिटन एज एक्स स्क्वायर इन टू डी वाई बाई डी एक्स होल स्क्वायर विच इज इक्वल टू जीरो. ठीक है. सिर्फ सब टर्म को मैं लेफ्ट हैंड साइड में लेके आया. ठीक है. अभी क्या करना है. नाउ this is a standard differential equation. It is a standard differential equation because the power is a positive integer only. Okay. Now we can find the order. What should be the order of this differential equation? What is the order of this differential equation? What is the meaning of order? Order means the highest order of derivative. तो इसमें highest order क्या है? Maximum कितना बार differentiation किया गया है ये question में? dy by dx, dy by dx, dy by dx. ये power मत देखो. ये तो मल्टीपल पावर है. dy by dx होल स्क्वायर मतलब क्या है. दो बार मल्टीप्लाई किया गया है. दो बार डिफरेंशिएशन नहीं दो बार मल्टीप्लाई किया गया है. सो इन दिस क्वेश्चन मैक्सिमम एक ही बार डिफरेंशिएशन किया गया है. फर्स्ट ऑर्डर डेरिवेटिव हियर आल्सो फर्स्ट ऑर्डर डेरिवेटिव हियर आल्सो फर्स्ट ऑर्डर डेरिवेटिव. सो दैट मींस वी कैन से दैट ऑर्डर इज वन. व्हाट अबाउट डिग्री. इन ऑर्डर टू फाइंड डिग्री फर्स्ट ऑफ ऑल यू हैव टू चेक वेदर इट इज पॉलिनोमियल इन इट्स डेरिवेटिव और नॉट. यस इट इज ए पॉलिनोमियल इन इट्स डेरिवेटिव बिकॉज यहाँ पे ऐसा कोई टर्म नहीं है लाइक ई टू द पावर वाई डैश लाइक साइन ऑफ डी वाई बाई डी एक्स. ऐसा कोई टर्म नहीं है. सो दैट मीन्स इट इज ए पॉलिनोमियल इन इट्स डेरिवेटिव मीन्स वी कैन फाइंड द डिग्री. सो डिग्री का तरीका क्या है कैसे फाइंड आउट करना है. द हाइएस्ट पावर ऑफ द हाइएस्ट ऑर्डर डेरिवेटिव. सो यहाँ पे मैक्सिमम कितना बार डिफरेंशिएशन किया गया है. एक ही बार. तो इसीलिए ऑर्डर वन. और वो टर्म का हाइएस्ट पावर कितना है जितना बार डिफरेंशिएशन किया गया उसका होल थिंग टू द पावर क्या लिखा मैं टू. सो डिग्री इज टू. डी वाई बाई डी एक्स होल स्क्वायर यहां पे भी है डी वाई बाई डी एक्स होल स्क्वायर. सो दैट मीन्स डिग्री इज टू एंड ऑर्डर इज वन. ये मत देखो ऐसा मत कंफ्यूजन मत रखो कि यहां पे तो सिर्फ डी वाई बाई डी एक्स है. डी वाई बाई डी एक्स के साथ टू भी है एक्स भी है वाई भी है. जो टर्म फुल्ली इंडिपेंडेंट है वो चेक करो. डी वाई बाई डी एक्स होल स्क्वायर है तो इसीलिए डिग्री टू. ओके. सो दीज आर द एग्जाम्पल्स. सो आई टूडे हैव डिस्कस ऑर्डर डिग्री. सो नाउ आई विल गिव होमवर्क. यू हैव टू प्रैक्टिस ऑल दिस क्वेश्चंस. थैंक यू फॉर टुडे.